हाँ जी दोस्तों, अगर आप फर्स्ट टाइम बायर हो कार के तो मैंने आपके लिए वीडियो बनाया है इंजन साउंड के रिगार्डिंग कि जब हम न्यू कार की कोई लेने जाते हैं तो उसका इंजन साउंड कैसा आना चाहिए, कैसा होता है जब वो कोल्ड स्टार्ट इंजन होता है। तो ये फ्रोंक्स गाड़ी है और इसका अभी हम इंजन स्टार्ट करेंगे और आपको बताएंगे। तो भाई इंजन स्टार्ट कर दिया है और ये अभी कोल्ड स्टार्ट हो रहा है इंजन। आप इंजन के वॉइस आसानी से सुन सकते हो। वीडियो में इंजन का नॉइज़ कुछ ज़्यादा है बिकॉज़ मुझे आपको बताना था कि फ़र्स्ट टाइम जब कार स्टार्ट होती है तो ये कैसा साउंड करती है। इस टाइम गाड़ी ये मेरी डीलर के एंड पे खड़ी है और मैंने यहाँ पे इसको स्टार्ट किया है। फिर भी ये साउंड टाटा की गाड़ियों से बहुत ही कम है। आप मेरी टाटा वाली एक मैंने शॉर्ट डाली थी, फर्स्ट टाइम बायर अवॉइड टाटा कार्स, आप उसको ज़रूर सुनना। उसमें टाटा की कार नेक्सॉन थी, उसका साउंड ऐसे आ रहा था जैसे बिल्कुल एक ट्रक और ट्रैक्टर चल रहा होता है, वैसा एक साउंड था उसमें। तो बिकॉज़ मैंने टाटा की गाड़ियों की पीडीआई भी करी है, नेक्सॉन की, पंच की मैंने बहुत बार पीडीआई करी है और उसमें कुछ ना कुछ मेजर डिफेक्ट्स तो निकलते ही हैं। और ये मारुति सुजुकी नेक्सा की गाड़ियाँ बिल्कुल सही रहती हैं, स्मूथ होता है इनका इंजन और इनका नॉइज़ भी बिल्कुल कम होता है। तो मेरे हिसाब से ये गाड़ियाँ सही रहती हैं, आपको इन्हीं में से गाड़ी लेनी चाहिए अगर आप फर्स्ट टाइम बायर हो। इस कार का मैंने हाईवे ड्राइव एक्सपीरियंस डाल रखा है मेरे चैनल पर। मैंने पूरा उसमें माइलेज के बारे में, उसके कंफर्ट के बारे में बताया है। अगर आपने नहीं देखा है तो अभी चैनल की प्लेलिस्ट फ्रोंक्स में जाके देखिए। अगर आप भी न्यू कार लेने जा रहे हैं, आपको पीडीआई में कोई हेल्प चाहिए, आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको पीडीआई की चेकलिस्ट प्रोवाइड कर दूंगा जो कि आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, शुक्रिया।